ले पागल लड़की, तुम दोनों में से किसने गिराया मुझे? ए ले। अब मुझे दोबारा गिराया तो समझ लेना, हाँ आए मुझे गिराने वाले। हाँ ए ले, देख तेरे को कैसे भिगवाता हूँ मैं तो भाग जाता हूँ। अबे ये किसने किया? जरूर ये रामू ने किया होगा। ए ले। अरे चिंकी मुझे छोड़ दे, मैंने नहीं किया। दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब